अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हम आज आपको जैगवार मशीन दिखा रहे हैं। ये है जैगवार कंपनी की मशीन। इसमें आप सिलाई, पीको, ओवरलॉक, काज और कुछ डिज़ाइन है जिगजैग टाइप की। ठीक है, अभी सबसे पहले हम इसको ये लगा देते हैं। ठीक है, फिर इसको आप यहाँ से कर सकते हैं। हम घरेलू काम के लिए बेहतरीन है, बेस्ट है। वर्किंग के लिहाज से ये है JS 670 मॉडल है जैगवार कंपनी की, और ऑन ऑफ इसको यहाँ से होते हैं। ये है जापानी मशीन। इसमें आम बॉबिन केस आप लगा सकते हो, जो काला मशीन की होती है वही बॉबिन केस है। ठीक है, ये बटन साइड पर करके ये खोल दो। वही शटल है जो काला मशीन की शटल है, आम मशीनों की शटल है। सुई भी आम नेडल आप लगा सकते हो इसमें। ठीक है, 16 नंबर, 14 नंबर, 18 नंबर कोई भी लगा सकते हो। ये ढकना है इसमें। ठीक है, अभी धागा डालने का तरीका इसका बहुत ही आसान और बहुत इजी है। देखो, यहाँ से ऊपर करके यहाँ से आप सीधा आ जाए। ठीक है, सीधा आके देखो, बिल्कुल सीधा आके इसमें डालो। बस, इसमें और कोई नहीं है कि आप ऊपर जाओ, आगे जाओ, ये कर दो, वो कर। हाथ से भी धागा डाल सकते हो। ठीक है, और इसके साथ तो बहुत इजी है। ये ठीक है, खुद ब खुद ऑटोमेटिक। ये डिज़ाइन ऑलरेडी हमने बनाया हुआ है। मशीन एक बार आप घुमाओ, नीचे बॉबिन केस धागा है वो ऊपर की तरफ है। ठीक है, इस पर आप अभी सिर्फ सिलाई करके देख लो। अभी ये सिर्फ सिलाई पे हम लगा देते हैं। ये ठीक है, ये बिल्कुल सेंटर पर जो है सिर्फ सिलाई है। ये सिर्फ सिलाई है इसकी। ठीक है, इसके अलावा सिलाई टांका छोटा बड़ा यहाँ से आप कर सकते हो। ठीक है, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर। 3 नंबर नॉर्मल टांका है। आम सिलाई जो होती है वो 3 नंबर का। ठीक है, आम सिलाई जो होता है वो 3 नंबर। अभी हम जो है कुछ जिगजैग आपको बना के दे रहे हैं। जैसे ये जिगजैग हो गया। ठीक है, उसको हम यहाँ से छोटा कर रहे हैं बिल्कुल। ये हम अभी ये जो चांद वाला डिज़ाइन है, देखो, स्टार्ट कर देते हैं। ये है। ठीक है, इसको अगर आप मज़ीद छोटा करते हो डिज़ाइन, तो यहाँ से थोड़ा और छोटा कर दो मज़ीद। ठीक है, अभी ओवरलॉक करते हो तो ओवरलॉक इसी फुट के साथ आप कर सकते हो। फुट अता करके ये वाला। ये ओवरलॉक यूज़ करना है तो वो यूज़ करना है, जो मर्ज़ी।